हे गाइस, अ वेरी गुड मॉर्निंग फ्रॉम टोरंटो। और मॉर्निंग के बजे हैं अराउंड 7 एंड अभी काफ़ी अंधेरा हो रहा है जस्ट बिकॉज काफ़ी कल रात को काफ़ी स्नो हुई है, यू कैन सी। और अभी हो रही है रेनिंग। तो आज है सैटरडे का दिन और मैं जा रही हूँ घूमने के लिए। तो मैं आपको दिखाती हूँ आज मैं कहाँ जाने वाली हूँ। सो इट्स अ लॉन्ग ट्रिप, इट्स अ लॉन्ग जर्नी। ज़्यादा लॉन्ग नहीं है बट इट्स अ लॉन्ग जर्नी एंड लेट्स गो गाइस। आज बहुत खूबसूरत मौसम हो रहा है, ज़्यादा ठंड नहीं है। इट इज़ 3 डिग्री सेल्सियस बट फील्स लाइक -3 और -4, बट इट्स गुड, इट्स ब्यूटीफुल। तो चलते हैं, लेके चलती हूँ आपको अपनी जर्नी में, मेरे साथ बने रहिए। So it's time for breakfast. So this is the hash brown and साथ में मैंने ली है कॉफ़ी टिम हॉर्टन्स। और मैं हूँ फिलहाल ट्रेन में, आप देख सकते हो। एंड लेट्स गो नायग्रा। Wow, this is so beautiful. Hey guys, I'm so happy here. बहुत विंडी है, बहुत विंडी है। गाइस, बर्फीला तूफ़ान हो रहा है और इस तूफ़ान में मैं जा रही हूँ घूमने के लिए। तो आप देख सकते हो कितना अभी यहाँ पे स्नो होनी शुरू हो गई है। ओह माय गॉड, बहुत तेज़, ये देखो बहुत तेज़ हवा आ रही है और तूफ़ान चल रहा है। दिस इज़ कॉल्ड आइस स्टॉर्म, स्नो स्टॉर्म। ये है स्नो स्टॉर्म। इसका मेरे मुंह पे आ रहा है बिल्कुल स्नो, आप देख सकते हो।
स्नो आ रही है बिल्कुल हाथों पे और बिल्कुल फेस पे, क्योंकि बहुत तेज़ हवा चल रही है इस टाइम। ओह माय गॉड। हे गाइस, यहाँ पे हो रहा है स्नो स्टॉर्म, आप देख सकते हो। बहुत स्नो आ रही है, बहुत तेज़ तेज़, बट बहुत मज़ा आ रहा है। एक बार बताऊँ, कनाडा बहुत खूबसूरत जगह है और यहाँ की ठंड उससे भी ज़्यादा खूबसूरत है। जो लोग कहते हैं ना ठंड होती है, जो डराते हैं आपको, वो सब झूठ है। यहाँ सच में बहुत मज़ा आ रहा है। इस ठंड को देखने के लिए आई वॉज वेटिंग फॉर द होल लाइफ, और फाइनली मुझे ये ठंड देखने को मिल गई। आई एम सो हैप्पी, इट्स सो ब्यूटीफुल गाइस, बहुत मज़ा आ रहा है। वन ऑफ द बेस्ट मोमेंट ऑफ माई लाइफ। फ़िलहाल मैं स्नो में हूँ और स्नो विंड चल रहा है इस टाइम, स्नो स्टॉर्म चल रहा है एंड आई एम एंजॉयिंग इट। ओह इट्स ब्यूटीफुल। हे गाइस, लुक एट दिस। आज मैं स्नो में नहा गई हूँ बिल्कुल, बहुत अच्छा लग रहा है। इट्स सो ब्यूटीफुल, वाओ, आई एम सो हैप्पी टुडे। मज़ा आ रहा है चलने में भी, और इतनी तेज़ हवा, बहुत मज़ा आ रहा है यार। इट्स वंडरफुल, वन ऑफ द बेस्ट मोमेंट। गाइस, इतनी अच्छी हवा चल रही है और बहुत मस्त लग रहा है। आज थोड़ी सी स्नो पड़ चुकी है ऑलरेडी, अभी हम बहुत सारी स्नो पड़ने वाली है और मौसम इतना प्यारा हो गया नायग्रा का, देखते बनता है। वाह, इतना ज़्यादा आंधी तूफान चल रहे हैं यहाँ पे। देखो इन फ्लैग से पता लग जाएगा आपको, फ्लैग्स भी ना धुंधले ज़्यादा आ रहे हैं यहाँ से। इतना ज़्यादा आंधी तूफान है यहाँ पे कि चलना मुश्किल हो गया था सड़क पे। बहुत ज़्यादा स्नो विंड चल रहा है, पर बहुत मज़ा आ रहा है। फाइनली मैं पहुँच गई हूँ एक बहुत खूबसूरत सी जगह पे। तो ये है नायग्रा फॉल्स व्यू होटल और मैं रुकी हूँ हॉलिडे इन में, और ये है बहुत ही खूबसूरत जगह। ये है आपके बस वीगो। फिलहाल मैं को लेके चलती हूँ अंदर रिजॉर्ट में। ये है ड्रैगन फ्लाई, तो हम जा रहे हैं ड्रैगन फ्लाई। ओह इट इज़ सो मस्त है ना, बहुत खूबसूरत जगह। दिस इज़ सो ब्यूटीफुल एंड लुक एट द लाइट्स। Guys, so I'm in Dragonfly and this is so amazing place. So यहाँ पर देखने के लिए बहुत कुछ है। So let me see आज मैं क्या जाती हूँ, कहाँ जाती हूँ। बाहर बहुत तेज़ विंड चल रही है, इफ़ यू कैन सी। अगर यहाँ से थोड़ा बहुत भी नज़र आ रहा है, ओह माय गॉड, इट्स सो ब्यूटीफुल। बट ये अंदर कसिनो भी है यहाँ पर, फेस द कसिनो। इफ़ यू रिमेंबर, मैं आपको यहाँ लास्ट टाइम भी लाई थी क्रिसमस के टाइम पे। मैं आज जब आई थी नायग्रा फॉल्स, तो अभी यहाँ पर ये सेम क्रिसमस का डेकोरेशन है। इट लुक्स अमेजिंग। वाओ, दिस इज़ सो ब्यूटीफुल। हे गाइस, आज मैंने बहुत मज़ा किया यहाँ पे ड्रैगन हिल्स में। आई हैड ग्रेट टाइम। अब देखो लाइट्स कितनी प्यारी है यहाँ पर। ओह वाओ, नायग्रा लुक्स सो अमेजिंग, इट्स ब्यूटीफुल। रात को तो ये और भी खूबसूरत लगता है। कितने सारे लोग हैं यहाँ पर, सो मेनी पीपल हियर। अभी भी यहाँ पर क्रिसमस का काफ़ी डेकोरेशन है और इट लुक्स सो मस्त। तो ये सामने है हिल्टन होटल और बहुत सुंदर लग रहा है। वाओ, दिस इज़ अमेजिंग। दिस इज़ द ब्राज़ीलियन ब्रासा स्टेक हाउस। सो यहाँ पर मैं शाम को आने वाली हूँ आज, एंड
लेट्स सी हाउ इट गोज़। बट बाहर अभी बहुत प्यारी लाइट्स हैं। इतना ज़्यादा यहाँ पर स्नो हुआ है रात को कि आप देख सकते हो दूर दूर तक स्नो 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 है और बहुत ठंड है। इस सीरियसली मेरे को बोला भी नहीं जा रहा और मेरे मुंह में ना जैसे ना वो जम गया, आइस जम गया है। तो बहुत सही स्नो है एंड आई वांटेड टू प्ले विद द स्नो, बट ये वो स्नो नहीं जिसको मैं खेल सकती हूँ। ये बहुत लाइट स्नो है। अभी मुझे वो स्नो चाहिए जिसमें मैं जंप कर सकूँ। दिस स्नो इज़ लाइक सॉल्ट। तो ये स्नो थोड़ा डिफरेंट होती है। इस स्नो से नहीं खेलेंगे। लेट्स प्ले विद सम अदर स्नो। Guys, so finally I'm in the train and look at the snow. पूरे जो ट्रैक्स पे स्नो बिछी हुई है एंड आई एम ऑलरेडी इन ट्रेन राइट नाउ। ये है यहाँ का वॉशरूम और ये है 2 गेट्स। तो ये काफ़ी अच्छा धूप निकल चुका है बट बाहर बहुत ठंड है। इट्स अराउंड -9 और -11 बट फील्स लाइक -19। तो बहुत सुंदर ट्रेन है। आई विल शो यू द ट्रेन। ये स्टेयर्स हैं एंड देन वन मोर स्टेयर और नीचे भी सिटिंग एरिया है वहाँ पर। दैट इज़ द सिटिंग एरिया। बट ट्रेन बहुत प्यारी है। इट्स ब्यूटीफुल ट्रेन और यहाँ का जो व्यू है वो और भी मज़ा है। और इस ट्रेन में अब जागते हुए ना ये व्यू देखने का मज़ा अलग आएगा। आई विल ट्राई एंड कैप्चर द व्यू। लेट्स सी। तो चलते हैं और ऊपर। सो ये है मेरी सीट, द विंडो सीट। वैसे तो बहुत लोग हैं नायग्रा में, बट संडे है ना, संडे को काफ़ी लोग वापस कम जा रहे हैं। शाम की ट्रेन में लोग ज़्यादा जाएंगे। मैं मॉर्निंग की ट्रेन से वापस जा रही हूँ और बहुत मज़ा आ रहा है अभी ट्रेन के अंदर। सो फाइनली आई एम इन द ट्रेन और ये व्यू मैं अभी दिखाते जाऊँगी। अभी रास्ते में लेक भी आने वाली है। सो आई विल शो यू। हे गाइस, दिस वाज अ ह्यूज लेक बट मैं लेट हो गई वीडियो बनाने में। गाइस, मैं पहुंच गई हूँ टोरंटो। आप देख सकते हो ये यहाँ पर बर्फ़ स्नो प्रो ने इकट्ठी की होगी। तो कितनी ज़्यादा बर्फ़ पड़ी है यहाँ पर, कितना स्नो हुआ है। ओह माय गॉड, इसका मतलब यहाँ बहुत ज़्यादा स्नोफॉल हुआ था। दैट इज़ वाई। ओह माय गॉड, इट्स टू मच। बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ी है इस बार। Hey guys, look at the snow. Oh my God, इतना ज़्यादा बर्फ़ पड़ी है। देखो, look at this. ओह, तो बहुत टाइट बर्फ़ है। It's too tight. बिल्कुल बर्फ़, चट्टानी बर्फ़ है। तो हाँ, looks amazing. फाइनली मैं घर पहुंच गई हूँ। हे गाइस, इसी के साथ मैं अपना ब्लॉग एंड करती हूँ। मिलती हूँ आपको नेक्स्ट ब्लॉग में बहुत जल्दी, बहुत ही अच्छी वीडियो के साथ, कुछ नई वीडियो के साथ। आपको बाय बाय, हैप्पी विंटर्स, एंजॉय योर डे।
के साथ साथ, घटा के संग संग, हवा के साथ साथ।